हेलो डियर स्टूडेंट्स, माई सेल्फ डी एम शर्मा, आई वेलकम यू ऑल इन द नाइन्थ वीडियो ऑफ लीनियर कॉरिलेशन, द सेकेंड लेसन ऑफ स्टैटिस्टिक्स सब्जेक्ट, स्टैंडर्ड 12, गुजरात बोर्ड. फ्रेंड्स, इफ़ यू स्टिल हैव नॉट सब्सक्राइब माई चैनल, देन प्लीज़ सब्सक्राइब इट एंड प्रेस द बेल आइकन बटन सो दैट यू कैन गेट द नोटिफिकेशंस ऑफ माई नेक्स्ट वीडियोज ऑन द वेरी फर्स्ट डे. Friends, in the last video, we have completed Carl Pearson's product moment method. Today, we will study about Spearman's rank correlation method. So, one question is asked in board exam that in which circumstances Spearman's rank correlation method is used. So, friends, when the data is quantitative, means such data which can be measured in numbers, the correlation coefficient between the numerical data or the quantitative data can be measured with the help of Carl Pearson's product moment method. But in practical life, friends, कई बार practical life में हमें quantitative data के साथ साथ कई variables ऐसे होते हैं जो qualitative होते हैं. जैसे हमारे साथ काम करने वाले workers, उनकी honesty, उनकी loyalty, किसी की beauty, किसी का dance, किसी का music, ऐसे variables को हम न्यूमेरिकली मेजर नहीं कर सकते. सच डेटाज आर कॉल्ड क्वालिटेटिव डेटा. वी कैन नॉट मेजर सच क्वालिटेटिव डेटा इन नंबर्स. सो कॉरिलेशन कोएफिशिएंट बिटवीन सच क्वालिटेटिव डेटा कैन बी मेजर्ड विद द हेल्प ऑफ द मेथड गिवन बाय चार्ल्स स्पीयरमैन. सो दोस्तों, ऐसे जो क्वालिटेटिव डेटा हैं, ऐसे जो गुणात्मक इन्फॉर्मेशन है, उसके बीच का कॉरिलेशन कोएफिशिएंट ढूंढने के लिए चार्ल्स स्पीयरमैन के द्वारा दी गई रैंक कॉरिलेशन मेथड यूज होती है. सो इन शॉर्ट, स्पीयरमैन्स रैंक कॉरिलेशन मेथड इज यूज्ड टू फाइंड द कॉरिलेशन कोएफिशिएंट बिटवीन क्वालिटेटिव डेटा. सो लेट अस अंडरस्टैंड द फॉर्मूलाज ऑफ स्पीयरमैन्स रैंक कॉरिलेशन मेथड. सो फ्रेंड्स, हियर यू कैन सी द फॉर्मूला ऑफ स्पीयरमैन्स रैंक कॉरिलेशन मेथड. सो there are two situations. First one, when observations are not repeated, and second one, when observations are repeated. So the difference between both of these we will understand when we will solve the sum. So at this time you just pay attention towards the formula. So when the observations are not repeated, at that time the formula of correlation is R is equal to 1 minus 6 sigma d square upon n, n square minus 1. And if the observations are repeated, at that time 1 minus 6, then you have to make the bracket over here, and into the bracket sigma d square plus CF. CF means common factor, we will understand it later. So you have to add sigma d square and CF, and after the addition, when you get the sum, then you have to multiply it with 6, and then you have to divide it by n, n square minus 1. Here 6 directly multiplied by sigma d square, but here first of all you have to add CF in sigma d square, then you can multiply it by 6. Here I have given the explanation of the formula. In both the formulas you can see d square. So to make d square, first of all you have to find d. So what is d? D means difference. D, you can find d by rx minus ry. So rx stands for rank of x, and ry stands for rank of y, and n means number of observations, and CF in this method, when observations are repeated, CF means common factor. So how can you calculate CF? That table also I have drawn over here. So you have to make three columns. In the first column you have to write the repeated observations.
In the second column, number of repetition, it is denoted by small m. And in the third column, m cube minus m divided by 12. For all the repeated observation, we will calculate this. And after that, we will make sum of this column. So sigma m cube minus m upon 12 will be our common factor or CF. So let us understand these formula with the practical sums. Friends, जैसा कि आपने अभी फॉर्मूला में देखा कि हमने दो टाइप के फार्मूलाज देखे, एक जब ऑब्जर्वेशंस रिपीट ना हो रहे हो तब, और दूसरा जब ऑब्जर्वेशंस रिपीट हो रहे हो तब. तो फ्रेंड्स, हमें दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं. एक क्वेश्चन में रैंक हमें सामने से दिया होता है और एक क्वेश्चन में रैंक हमें देने होते हैं. तो जब भी रैंक सामने से दिया होगा तब ये क्वेश्चन कभी अराइज नहीं होगा कि ऑब्जर्वेशंस रिपीट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं. तो जब भी रैंक सामने से दिए होंगे तब सिर्फ हम एक ही फार्मूला अप्लाई करेंगे, जो है 1 माइनस 6 सिग्मा डी स्क्वायर अपॉन एन एन स्क्वायर माइनस 1. यानी कि जो फार्मूला हम जब ऑब्जर्वेशंस रिपीट ना हो रहे हों तब यूज़ करने वाले थे, वही फार्मूला हम अप्लाई करेंगे जब भी रैंक सामने से दिए होंगे. जब रैंक हमें देने होंगे उसी वक्त हम ये देखेंगे कि क्या ऑब्जर्वेशन रिपीट हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, और उसके अकॉर्डिंग ही हम फॉर्मूला यूज़ करेंगे. सो फ्रेंड्स, टेक आउट योर टेक्स्ट बुक्स. इन एक्सरसाइज 2.3 क्वेश्चन नंबर 2, 9 विलेजेस आर गिवन एंड रैंक्स फॉर स्वच्छता अभियान एंड रैंक्स फॉर बेटी बचाओ अभियान आर गिवन टू ईच विलेजेस. सो आई हैव रिटन द इंफॉर्मेशन इन दिस टेबल. हियर आई हैव रिटन द विलेजेस here in Rx, because directly ranks are given, so we don't need to find ranks. So they have given us rank, so I have written here Rx means rank of X. Rank of X for Swachhata Abhiyan and rank of Y for Beti Bachao Abhiyan. So I have written here Rx and Ry. So as we know, our formula for rank correlation is 1 minus 6 sigma d square upon n n square minus 1. So here friends, we need sigma d square. So for d square we need d. So for d we have to deduct rx. So for d we have to find rx minus ry, means from rank of X, I will subtract rank of Y. So 4 minus 6 will be minus 2. 8 minus 8 will be 0. 7 minus 5, 2. 1 minus 1, 0. 9 minus 9, 0. 5 minus 7, minus 2. 6 minus 3, 3. 2 minus 4, minus 2. And 3 minus 2, 1. And you have to remember this, that the total of D will always be 0. So you can verify it. Minus 2, minus 2, minus 2 means minus 6, and plus 2, plus 3, and plus 1 will be plus 6. So minus 6 plus 6 will be 0. So always sigma d will be 0. Now we have to find d square. So square of minus 2 will be 4. Square of 0 will be 0, square of 2 will be 4, then 0, then 0, square of minus 2 will be 4, square of 3 will be 9, square of 2 will be 4, and square of 1 will be 1. And now I will find the total of d square, that will be sigma d square, and it will be 26. So friends, I have found here sigma d square. Now I will put the values in the formula. So here you can see 1 minus 6 sigma d square, I have found 26. Then n means number of observation. So total 9 villages are there, so I have written over here 9. Then I need 9 square minus 1. So 1 minus 26 multiplied by 6 will be 156. Then 9 square of 9 will be 81 minus 1. Then 1 minus 156 divided by 9, then 81 minus 1 will be 80. Then 1 minus
156 divided by 720, then 1 minus 156 divided by 720 will be 0.22, and 1 minus 0.22 will be 0.78. So friends, यहाँ भी आपको ये बात ध्यान रखनी है कि चाहे product moment method हो चाहे rank correlation method हो, correlation का answer हमेशा minus 1 से plus 1 तक ही रहता है, उससे आगे कभी नहीं जाता। और calculation करते हुए आपको ध्यान रखना है कि ये देखिए, ये 1 मैंने last तक continue किया है। कई students यहाँ पर mistake कर देते हैं, 1 में से 156 माइनस कर देते हैं, ऐसा कभी नहीं करना है। जब तक इस पूरे फॉर्मेट का आंसर नहीं आ जाता तब तक आपको 1 एज इट इज़ चलाते रहना है, और लास्ट में इसका फाइनल आंसर ही 1 में से सब्ट्रैक्ट करना है। फ्रेंड्स, लास्ट टाइम वी हैव सॉल्वड सेकंड सम ऑफ एक्सरसाइज 2.3। सो फर्स्ट सम यू हैव टू सॉल्व इन होमवर्क। नाउ वी विल सॉल्व क्वेश्चन नंबर 4। इन दिस क्वेश्चन नंबर 4 डिटेल्स ऑफ 10 स्टूडेंट्स इज गिवन। देयर मार्क्स इन मैथमेटिक्स एंड स्टैटिस्टिक्स इज गिवन। यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं कि हमें मार्क्स दिए हैं, रैंक नहीं दिए हैं। सेकंड नंबर का सम जो हमने सॉल्व किया था उसमें हमें रैंक्स डायरेक्टली मिल गए थे, मीन्स RX RY हमारे पास डायरेक्टली था, तो हमने डायरेक्ट D और D स्क्वायर फाइंड करके रैंक और रिलेशन फाइंड किया था। लेकिन यहाँ हमारे पास RX और RY नहीं है, वो हमें फाइंड करना रहेगा। तो RX और RY कैसे ढूंढते हैं, चलिए सीखते हैं। तो सबसे पहले RX के लिए मैं X को देखूंगा। X वेरिएबल में जो सबसे बड़ा नंबर होगा उसे मैं फर्स्ट रैंक दूंगा। और ऐसा ही होता है फ्रेंड्स, आपके क्लास में जिस बच्चे के सबसे ज़्यादा मार्क्स आते होंगे, सबसे ज़्यादा परसेंटेज आते होंगे, उसे हम फर्स्ट रैंक देते हैं, फिर उसके बाद सेकंड, उसके बाद थर्ड। सेम प्रोसीजर हमें यहाँ भी फॉलो करनी है। तो आप देख सकते हो इस पूरे ग्रुप पे सबसे बड़ा नंबर है 98, तो उसे मैं फर्स्ट रैंक दूंगा। फ्रेंड्स, आप पेंसिल से एक छोटा सा ऐसा कट लगा सकते हैं ताकि आपकी नज़र दोबारा वहाँ पर ना जाए और आपको रैंक देना इजी रहे। 98 के बाद दूसरे नंबर पे जो सबसे बड़ा नंबर है वो है 90, तो यहाँ पर मैं उस पर एक छोटा सा कट करके 2 लिखूँगा। उसके बाद जो तीसरे नंबर का सबसे बड़ा नंबर है वो है 82, तो यहाँ पर मैं 3 नंबर दूंगा। आप ये जो कट है वो पेंसिल से लगाइएगा फ्रेंड्स, क्योंकि बाद में इन्हें आपको रफ करना रहेगा। इसके बाद जो चौथे नंबर का सबसे बड़ा नंबर है वो है 78, तो इसे मैं 4th रैंक दूंगा। इसके बाद सबसे बड़ा नंबर है वो है 75, इसे मैं 5th नंबर दूंगा, 5th रैंक दूंगा। इसके बाद का जो सबसे बड़ा नंबर है वो है 65, जो कि यहाँ है, तो उसे मैं 6th रैंक दूंगा। 65 के बाद जो सबसे बड़ा नंबर है वो है 62, जिसे मैं यहाँ पर 7th रैंक दूंगा। इसके बाद का जो सबसे बड़ा नंबर है वो है 39, जिसे मैं 8th रैंक दूंगा। उसके बाद का जो सबसे बड़ा नंबर है वो है 36, जिसे मैं 9th रैंक दूंगा, और लास्ट 25, जिसे मैं 10th रैंक दूंगा। तो आप इस तरीके से रैंक फाइंड कर सकते हैं। सेम मेथड हम वाई में भी अप्लाई करेंगे। सबसे बड़ा नंबर वाई में आप देख सकते हैं 91, जो कि 98 के जस्ट सामने है, इसे हमने फर्स्ट रैंक दिया। देन सेकंड रैंक के लिए सबसे बड़ा नंबर है 86, इसे मैंने सेकंड रैंक दिया। आप देख, फिर इसका जो थर्ड रैंक है वो हम देंगे 84 को। इसके बाद का जो सबसे बड़ा नंबर है वो है 68, तो उसे हम यहाँ पर 4th रैंक देंगे। जो जो रैंक हम दे चुके हैं उस पर हम स्मॉल कट लगाते जाएंगे फ्रेंड्स, ताकि उस पर हमारी दोबारा नज़र ना पड़े। 5th रैंक के लिए आप देख सकते हैं 62, यहाँ पर सबसे बड़ा नंबर बचा। आप 62 के बाद जो सबसे बड़ा नंबर है वो है 60, जिसे हम 6th रैंक देंगे। 60 के बाद जो सबसे बड़ा रैंक है, जो सबसे बड़ा नंबर है वो है 58, तो इसे हम यहाँ पर 7th रैंक देंगे। 58 के बाद सबसे बड़ा नंबर है 53, जिसे हम 8th रैंक देंगे। उसके बाद सबसे बड़ा नंबर है 51, जिसे हम 9th रैंक देंगे, और लास्ट 47, जिसे हम
10th रैंक देंगे। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर रैंक्स दे दिए हैं। अब हम डिफाइंड करेंगे, जिसके लिए अब RX माइनस RY, तो 8 माइनस 10 यानी माइनस 2, 6 माइनस 8 यानी माइनस 2, 0, 2 माइनस 2, 0, 3 माइनस 5 मीन्स माइनस 2, 5 माइनस 4 मीन्स प्लस 1, प्लस 4, 1 माइनस 1, 0, 9 माइनस 9, 0 और 4 माइनस 3 मीन्स 1। तो आप यहाँ देख सकते हैं कि माइनस में माइनस 2, माइनस 2, माइनस 2 मतलब माइनस 6 और 4, 5, 6। तो यहाँ पर भी आप वेरीफाई कर सकते हैं कि सिग्मा डी 0 है। इसके बाद हम इसका स्क्वायर करेंगे, माइनस 2 का स्क्वायर 4, यहाँ पर फिर से 4, 0 का स्क्वायर 0, 0 का स्क्वायर 0, 4, 1, 16, 0, 0 और 1। तो यहाँ पर सिग्मा डी स्क्वायर हमें मिलेगा 30। इसके बाद हम हमारा रैंक और रिलेशन का फॉर्मूला लिखेंगे, जो है 1 माइनस 6 सिग्मा डी स्क्वायर अपॉन एन एन स्क्वायर माइनस 1। तो वैल्यू डालेंगे हम 1 माइनस 6 सिग्मा डी स्क्वायर, फ्रेंड्स हमारे पास है 30 अपॉन एन है हमारे पास 10। आप देख सकते हैं 10 स्टूडेंट्स हैं, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशंस आर 10 ओवर हियर। देन 10 का हम स्क्वायर करेंगे, माइनस 1 इज इक्वल टू 1 माइनस 180, 6 इंटू 30 विल बी 180। देन 10, देन यहाँ पर आप 100 माइनस 1, देन 1 माइनस 180 अपॉन 10 इंटू 99, देन 1 माइनस 180 अपॉन 10 इंटू 99 विल बी 990। देन 1 माइनस 180 डिवाइडेड बाई 990 विल बी 0.18। सो आवर रैंक और रिलेशन विल बी 0.82। सो फ्रेंड्स, जब मैं आपको फॉर्मूला बता रहा था उस वक्त मैंने आपको दो सिचुएशन बताई थी कि रिपीटेड ऑब्जर्वेशन हो तब और रिपीटेड ऑब्जर्वेशन ना हो तब। तो आप यहाँ देख सकते हैं जब हम रैंक दे रहे होते हैं तब ये सिचुएशन अराइज होती है। तो आप देख सकते हैं कि एक्स में कोई भी नंबर रिपीट नहीं हुआ है, तो और ना ही वाई में कोई नंबर रिपीट हुआ है। तो ये वो सिचुएशन है जब कोई भी ऑब्जर्वेशन रिपीट ना हो रहा हो। इसीलिए हमने यहाँ पर सिंपल वाला फार्मूला लगाया है, कॉमन फैक्टर वाला फार्मूला नहीं लगाया है। सो फ्रेंड्स, अभी अभी जो सम हमने देखा उसमें हमने वो सिचुएशन देखी जहाँ पर ऑब्जर्वेशंस रिपीट ना हो रहे हों। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको वो सम सॉल्व करके दिखाऊंगा जिसमें ऑब्जर्वेशंस रिपीट हो रहे हों और कॉमन फैक्टर फाइंड किया जाता हो। सो फ्रेंड्स, आपको एक्सरसाइज 2.3 का फर्स्ट सम होमवर्क में करना है और इसके जैसे जो इलस्ट्रेशन हैं वो भी आपको प्रैक्टिस करने हैं। अगर आपको कोई डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। सो आपसे मुलाकात होती है अगले वीडियो में। टिल देन, कीप स्टडी एंड स्टे एट होम। गुड बाय।